नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी आपने जो पूछा खांसी के लिए, तो इंशाअल्लाह ताला उस पर मैं आपको बड़ा ही एक आसान नुस्खा बताता हूँ। खुश्क खांसी है, मौसम की तब्दीली की वजह से खांसी करते करते रात बड़ी परेशानी से गुजरती हो, सांस भी ख़राब हो जाता है। और आपने करना इस तरह है, आसान चीज़ें मिल जाती हैं, आराम से हर घर में मौजूद होती हैं। जो मरीज़ खांसी से परेशान हो, उसको खुश्क खांसी आ रही हो, खांसते हुए इतनी परेशानी हो, सांस भी उसका ख़राब हो जाता हो और सारी सारी रात बैठ के उस बेचारे को अपनी रात गुजारना पड़े, ऐसे मरीज़ ने करना इस तरह है। आपने 7 अदद बादाम ले लेने हैं, उनको छील लेना है। 7 अदद बादाम की गिरी लेके उनको आपने छील लेना है। गाय का मक्खन आपने ले लेना है 2 तोले, 2 तोले गाय का मक्खन ले लेना है आपने। और आपने 5 तोले कूजा मिश्री ले लेनी है। इन सब को बारीक करके एक आपने मरकब तैयार कर लेना है। जब आपने ये मरकब एक क्रीम सी शक्ल, ये मरकब तैयार हो जाएगा इंशाल्लाह, उसको आपने खांसी वाले मरीज़ को सुबह दोपहर शाम खाना खाने के बाद चंद मरतबा उसको चटा दें आप। इंशाअल्लाह ताला इस मूजी मरज़ से अल्लाह ताला आपको शिफा अता फरमाएगा। और आपने तली हुई चीज़ों से परहेज़ करना है, बादी एशिया से आपने परहेज़ कर लेना है। इंशाअल्लाह चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने इस्तेमाल करें। आप जब ये दवाई इस्तेमाल करें, कारी इमरान चिश्ती को आप दुआओं में याद रखिएगा।